शीट टाइपिंग टेस्ट की भी जारी कर दी गई है, साफ साफ आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये देखिए स्कोर शीट आप देख सकते हैं यहाँ पे 4 पेज पे दी गई है। कैंडिडेट जो 6 सितंबर 2021 को हुआ था, किसके कितने मार्क्स है और क्या स्पीड आई है हिंदी की, क्या ये इंग्लिश की, अपना नाम भी दिया गया है। आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर के हिसाब से आप अपना स्कोर कोड यहाँ पे देख सकते हो। ठीक है, उसके बाद आपको बता दें यहाँ पर फाइनल जो रिजल्ट जारी किया गया, जो बच्चे पास की हुए हैं उनका स्कोर कोड यहाँ पे दिखाई देगा आपको। आप सोचते हो कि हिंदी में इतनी कम स्पीड है फिर भी बच्चों को पास किया गया। आपको बता दें हिंदी और इंग्लिश दोनों में से एक टेस्ट को पास क्वालिफाई करना जरूरी होता है। देखिए रिजल्ट शीट कैंडिडेट हु स्कोर्ड क्वालिफाई मार्क्स इन द टाइपिंग टेस्ट 6/9/2021 और नोट कीजिए। देखिए द क्वालिफिकेशन मार्क्स जनरल कैंडिडेट इंग्लिश 30 वर्ड और हिंदी 25 वर्ड, यानी कि दोनों में से एक हो आपकी। ठीक है, और कहा गया है। और SC/ST वोमेन कैंडिडेट हैव क्वालिफाइड 10% वेट, जो छूट दी गई है इसमें 10% की। अगर जनरल में 100 वाला पास है तो उसमें SC/ST वोमेन 90 वाला पास है, ये आपको सीधा संबंध है। 27 और ये यानी कि 27 और इंग्लिश की 27 को और हिंदी की 23 की छूट दी गई है। जो फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट विद वेटेज रहेगी 26 और 21 की। ये स्कोर कोड है। ये सभी अभ्यर्थी जो पास हो चुके हैं जिन्होंने बेल्टोन में एग्जाम दिया था, तो बड़ी गुड न्यूज है। वीडियो कैसा लगा कमेंट करें और डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप उसको ज्वाइन करें, वहां पर आपको रिजल्ट मिल जाएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए।